Ambedkar, do you think democracy is going to work in India? No. Except in a formal sense, if you want. What do you mean? I mean a paraphernalia of democracy. Quinquennial elections, prime ministers, and so on and so on. Well, but elections are very important. No. Elections are important provided they produce really good men. But aren't they important because they allow you to change a government? I mean, it's better to change peaceably than to watch it. Yes, but who has got the idea, you see, that voting means change of government? Nobody has. People have no consciousness. And our electoral system, you see, is of a sort which never allows a man to choose the candidate. Now, for instance, the Congress went and said, vote for what? Vote for Bullock. Yes. Isn't it? Yes. Well, the man never cared who represented the Bullock. Maybe it was a donkey who represented the Bullock. You see? Or a very educated man who represented the Bullock. He simply voted for the Bullock. Well, but that's common to many party systems. But what do you mean by, in a formal sense? You mean that in a fundamental sense, democracy will not work. For the simple reason, we have got a social structure which is totally incompatible with parliamentary democracy. What do you mean that it's based on equality, inequality, or it is based on inequality? And therefore, unless you can get rid of the caste system, you don't think the social structure got to be altered. I'm quite prepared to say, well, it will take some time for the social structure to be altered if you want to do it in a peaceful way. Yes. You see? But then somebody must be making the effort to change the social system. But your Prime Minister and others make a lot of speeches about the caste system. These endless speeches, you know, you see, when Carlyle was presented with a set of volumes by Spencer, yes, you see, he said, oh, this endless speaking acts in Christendom. Well, it's the same sort of, one is sick of speeches. We like to have action. Well, what action do you want? Some program, you see. Some machinery by which the thing could be altered. Some action. Well, but supposing it doesn't work, what alternative do you see? Well, there's no alternative, I think, is some kind of communism. And why do you think that would help the country more? Would it raise the standard of living anymore? Yes, it would. How? I mean, who cares really for this election business? People want food, people want their material needs to be satisfied. In democracy, in America, yes, I agree, you see, the democracy works, and I don't think there ever would be communism in America. I've just come from that country. Yes. I was invited to give a degree, take a degree. That's because the American, each American earns so much. Well, you think you can begin to do that here too? Well, how can you begin? They say we have no land, you see, our rainfall is so short. Our forests have been denuded. You see? What can we do? Well, you have to. Unless you tackle these problems. But you think... I don't think the present government would be able to tackle these problems. Well, the communists would wipe out... More people than... That is a matter to my mind. You mean the remainder you think would be better? Yeah, it would be better. We always do that sort of thing, you know? What, in this country? Yeah, we always do. I mean, in war, you kill people, don't you? Well, you are not sorry because you have killed so many people. We are because sorry. You find it necessary necessary to do so in order to safeguard your interest. Well, you really feel that this system is likely to collapse. Yes, I think it will collapse. How soon? Well, pretty soon, probably. My own people, very impatient. I judge by my people, you see? And who are the lowest rung of the strata? You see, you know. Yes. If the foundation of a building begins to collapse, it is first the lowest strata that collapses. You mean by our own people, the untouchables? The untouchables. Well, now, are the communists working among them? No, they are not working because they are safe in me. दोस्तों जय भीम जय भारत नमो बुद्धाय। मैं निखिल सबलानिया नई दिल्ली से। मित्रों हमारी एक नई पुस्तक आई है, आप देख सकते हैं, डॉक्टर अंबेडकर और बौद्ध धर्म। ये पुस्तक विशेषकर भारत में बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार के लिए लिखी गई है।
और बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी का जो सपना था कि भारत बौद्धमय बने, बौद्ध धर्म जो भारत से निकला और समस्त विश्व में गया, उसी बौद्ध धर्म की भारत पर पुनर्स्थापना हो, इस बात को ध्यान में रखते हुए ये पुस्तक लिखी गई है। इस पुस्तक के अंदर बाबा साहेब जी का दीक्षा समारोह में दिया गया 1956 का भाषण है, बौद्ध त्योहारों का विवरण, बौद्ध तीर्थ स्थलों का विवरण, बौद्ध संस्कारों का विवरण, बौद्ध गुरुओं का विवरण, बौद्ध साधनाओं का विवरण, बौद्ध साहित्य का विवरण, बौद्ध वंदनाएं हिंदी के अर्थ के सहित, विवाह आदि बौद्ध पूजा पाठ, दलाई लामा जी पर विशेष लेख और ग्रस्तों को भगवान बुद्ध के उपदेश आदि बहुत जरूरी जानकारी इस पुस्तक के अंदर मिलेगी। और ये रंगीन पृष्ठ मिलाकर 120 पृष्ठों की पेज है और इसके अंदर 8 रंगीन पृष्ठ है, आप देख सकते हैं। इन पृष्ठों पर बाबा साहेब जी के दीक्षा समारोह के चित्र, बौद्ध त्योहारों के चित्र, बौद्ध गुरुओं के चित्र, बौद्ध धार्मिक स्थलों के चित्र, ये सारे चित्र भी इस पुस्तक के अंदर आपको देखने को मिलेंगे। और अच्छी मोटी पुस्तिका है, इसका मूल्य 70 रुपये है और आप ये पुस्तक मुझसे मंगवा सकते हैं, परंतु हम ये पुस्तक कम से कम 100 ही भेजते हैं, 100 से कम नहीं भेजते, और 100 पुस्तकों पर आपको 40% डिस्काउंट हम देते हैं ताकि आप इस पुस्तक को लोगों में वितरित करें। तो 7,000 रुपये की पुस्तकें मात्र 4,200 रुपये में हम आपके घर तक भेज देते हैं, और यदि आप हमसे सीधा प्राप्त करना चाहें तो आपको और भी हम इस पर छूट देंगे। तो मित्रों, ये बाबा साहेब जी के सपने में मैंने तो ये पुस्तक लिखी है, बाबा साहेब जी का भाषण इसमें डाला है, जरूरी जानकारियां डाली है, और मैं आपको बताऊं जो मेरे अनुभव रहे, जो मेरे अध्ययन रहा वर्षों का बौद्ध धर्म का और सामाजिक कार्य करने का, उनके आधार पर और लोगों की जो जरूरत है बौद्ध धर्म को किस तरह से वह समझे उसके आधार पर यह पुस्तक लिखी गई है। मैंने इस पुस्तक को परिनिब्बुत भगवान दास जी को, एडवोकेट भगवान दास जी को समर्पित किया है, आप उनके बारे में जानते होंगे। तो मित्रों, आज ये पुस्तक मंगवाइए। मैं आपसे कहूंगा, बहुत से लोग पैसे को और धन को देखते हैं, धन के बिना कोई कार्य संभव नहीं हो सकते। इस पुस्तक को छापने के लिए भी 1,000 रुपया लेखक का खर्चा हुआ, वो 1,000 रुपये कमाने के लिए कई महीनों की मेहनत, और ये पुस्तक लिखने के लिए कई वर्षों की जो मेहनत लगी है उसका मूल्य ना लगाएं। कुछ 1,000 रुपये, 5-10 हज़ार रुपये आप अगर धर्म प्रचार पे खर्च करेंगे तो ये धर्म में दान ही होगा। इस दान को करें और बाबा साहेब के जो मिशन था उस मिशन को आगे बढ़ाएं। जय भीम, जय भारत, नमो बुद्धाय। संपर्क कर सकते हैं पुस्तक मंगवाने के लिए, मेरा मोबाइल नंबर है 8527533051, 8527533051, 8527533051, 8527533051। मेरा ईमेल आईडी है sablanian@gmail.com, sablanian@gmail.com। धन्यवाद। जय भीम, जय भारत, नमो बुद्धाय। मित्रों, मैं आज आपको बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी पर लिखी पुस्तक, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी की अमर कथा, ये पुस्तक है बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी की अमर कथा, इसकी जानकारी देना चाह रहा हूँ। ये पुस्तक कई वर्षों के अध्ययन के बाद लिखी गई है। ये पुस्तक का पीला पृष्ठ के अंदर, इसके अंदर हमारे पास दो है, ये फर्स्ट एडिशन, सेकेंड एडिशन, और ये पुस्तक पीला चित्र इसका आवरण है, उसका सफेद आवरण है, और नया आवरण हमने निकाला, मतलब वो सामग्री दोनों में सेम ही है, कुछ फर्क नहीं है उसका। और ये पुस्तक बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अम्बेडकर, एक्चुअल में इस पुस्तक का नाम होना चाहिए था बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अम्बेडकर जी की अमर कथा और संदेश। तो बहुत समय से एक बात आती थी लोगों की कि आप बाबा साहेब जी पे कोई ऐसी पुस्तक लिखे जो कि विशेषकर बच्चों के लिए हो, बड़े भी पढ़ सके और जो कि वितरण की जा सके। जो मैं पुस्तक लिखा बहुत बड़ी पुस्तक हुई थी। यूं तो बाबा साहेब जी के जीवन पे हमें बहुत सी पुस्तकें मिल जाती है, परंतु एक ऐसी पुस्तिका जो कि प्रचार के लिए हो, बांटने के लिए हो, लोगों तक बाबा साहेब जी के जीवन और मुख्य संदेशों को पहुंचाने के लिए हो, और साथ में ऐसी पुस्तक जो कि बच्चों के लिए हो, तो ये दोनों पुस्तक और सस्ती पुस्तक भी हो, तो
तो मैंने ये पुस्तक बनाई है, हालांकि सस्ती है, मैंने 30 रुपए की पुस्तक रखी है जो लोगों को महंगी लगती है। मित्रों, मूल्य कागज की कीमत से नहीं होता, ये बात मैं लोगों को समझाता हूँ। और दूसरा ये कि बाबा साहब के विचारों को ले जाने के लिए हमें खाली एक पुस्तक, 100 पुस्तक, 1000 पुस्तक नहीं छापनी, हमें करोड़ों पुस्तक छापनी है। करोड़ों पुस्तकों के लिए धन चाहिए। हमें ये सब धन आपके ही सहयोग से आएगा, जो आप इसे खरीदते हैं, आपकी एक तरह की सहयोग राशि होती है जो कि इन कार्य को करने के सहयोग के रूप में काम आती है। इस पुस्तक के अंदर बहुत अच्छे चैप्टर्स हैं, और जैसे मैंने बताया, कई वर्षों के अध्ययन के बाद ही मैंने पुस्तक लिखी है। और न केवल अध्ययन बल्कि इसमें उन प्रश्नों के उत्तर हैं जो कि लोगों के दिमागों में होते हैं। लोगों को बहुत सारी चीज़ों पर कन्फ्यूजन रहती है कि इन बातों में बाबा साहेब जी के क्या विचार थे, बाबा साहेब जी बहुत हम की तरफ प्रेरित क्यों हुए, क्यों हमारे समाज के अंदर विघटन हो गया, क्यों कैसे वह बट गया अलग अलग संप्रदायों में, उसके ऊपर भी इस पुस्तक के अंदर चर्चा की गई है। तो मात्र 30 रुपए की यह पुस्तक है, 100 पुस्तकें हम कम से कम भेजते हैं। यदि आप हमसे मंगवाते हैं तो 40% आपको छूट मिलती है। 3000 रुपये की पुस्तकें मात्र 1800 रुपये में आपको हम भेजते हैं, और यदि आप हमसे खरीदते हैं तो और थोड़ी हम छूट देते हैं। तो आप आज ही हमें ऑर्डर करें, और ये पुस्तक के लिए आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये पुस्तक पहुँचाएं। मेरा मोबाइल नंबर नोट करें, 8527533051, 8527533051, 8527533051, 8527533051। और ईमेल आईडी भी नोट करें, sablanian@gmail.com, sablanian@gmail.com। धन्यवाद। जय भीम, जय भारत, नमो बुद्धाय।